हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है कंचन लाइफलाइन चैनल पर। आज मैं आपके लिए सीनारेस्ट प्लस सस्पेंशन की जानकारी लेकर आई हूँ। यह सेंटोर कंपनी द्वारा निर्मित की गई है और क्लोरफेनिरामिन, पैरासीटामोल, सोडियम साइट्रेट, मेंथोल और फेनिलेफ्रिन इस दवा के घटक हैं। यह एक एंटीहिस्टामाइन है और यह शरीर में हिस्टामाइन की कार्यवाही को अवरुद्ध करके काम करता है। इसका उपयोग साइनस प्रेशर, साइनस कलेक्शन, नाक, गले और गीली आँखें, खुजली और ऊपरी श्वसन संक्रमण, है फीवर और एलर्जी के कारण छींकने के लक्षणों से राहत पाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसमें क्लोरफेनिरामिन एक एंटी एलर्जिक है जो एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, आँखों से पानी गिरना एवं छींक आने की स्थिति में राहत पहुंचाता है, और फेनिलफ्रिन जो बंद नाक खोलने वाली स्थिति में यह राहत पहुंचाता है। यह छोटी रक्तवाहिकाओं को सकरा करके बंद नाक की समस्या से आराम दिलाता है। इस दवा को डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधि के अनुसार उपयोग करें और साथ ही इस्तेमाल करने से पहले लेवल की जांच भी ज़रूर कर लें। जैसे इसमें कुछ वार्निंग दी गई है: टेकिंग मोर देन डेली, डोज में कॉज सीरियस लीवर डैमेज और एलर्जिक रिएक्शन सच एज स्वेलिंग ऑफ द फेस, माउथ एंड थ्रोट, डिफ़िकल्टी इन ब्रीदिंग, इचिंग और रैशेस। तो इस तरह से आप इसका इस्तेमाल करने से पहले लेवल की जांच भी कर लें और डॉक्टर की सलाह भी ज़रूर लें। यह इस्तेमाल से पहले इसके मापक से इसे ज़रूर माप लें और इस्तेमाल से पहले अच्छे से दवाई को हिला लें। साथ ही इसे भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जा सकता है, लेकिन फिर भी इसकी जानकारी के लिए आप डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं। इसे एक पंक्ति में 7 दिन से अधिक समय तक नहीं लेना चाहिए, क्योंकि यह भी इससे ज़्यादा का सेवन करने से नुकसान पहुंचा सकती है। कभी कभी इससे दुष्प्रभाव भी हो सकते हैं, जैसे जी मिचलाना, उल्टी, सिर दर्द, पेट दर्द, कब्ज या घबराहट महसूस होना या नींद आना। तो इस तरह से कुछ गंभीर अगर दुष्प्रभाव होते हैं तो आप डॉक्टर की सलाह लें। इस तरह से अगर सीनारेस्ट प्लस सस्पेंशन का इस्तेमाल सावधानीपूर्वक किया जाए तो यह दवा बहुत ही अच्छी है और आप इससे अपनी तकलीफ़ों से दूर हो सकते हैं। और सीनारेस्ट प्लस सस्पेंशन का प्रयोग बुखार के साथ सामान्य ठंड के लक्षणों के इलाज के लिए भी किया जाता है। तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल करने से पहले उत्पाद पर प्रिंट किए गए निर्देशों का पालन ज़रूर करें। तो फ्रेंड, इसकी जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।